तू तो डरवाई तो एकदम से पापा फंसी आवाज आखिर सो नहीं दे तो सही सही सो तो बताइए सो ही यार कहीं यहाँ आया एकदम से पौड़ा आया मुझे तो बताइए तो और कछुआ आया नहीं कछुआया उल्टा हमें परेशान करे सो चलो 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 कंपाउंडर मेरा आज पता नहीं कहाँ चला गया। चलो इधर देखो आप। यही आओ जाओ करे बाद लेटो अरे पापा अरे यार मुझे परेशान करे माफी दो बेटा अरे पता नहीं कहाँ से तो परेशान करता है अरे पता नहीं कहाँ से उठा इधर भेजो भाई बिल्कुल आप इधर आ जाइए आप इधर आ जाइए लाओ कहाँ गए अरे यार बिल्कुल साला काफी साला तलाशी गया। अरे डॉक्टर साहब हम कहाँ जाने बहुत हमें परेशान कर रहे हैं यही आओ चलो यही आओ अरे यार पूरा करो यार पूरा करो। अरे कहाँ पापा परेशान करा माफ कर दे मैडम सो यार कैसा कैसा मरीज ले आओ अरे यार तू यार जुआ हुआ ढूंढ यार तो इनको लेके जाओ। हॉस्पिटल है भाई ये तुम्हारा मुजरा खाना नहीं आया उधर चलो यार इनको लेके अरे भाई परेशान कर दिया यार ये कौन सा पेशेंट है भाई नहीं चल रहा चलो चलो तुम लेके जाओ लेके जाओ अरे डॉक्टर साहब तो भैया इधर लेटो इधर कहाँ गए इधर यार तू तो यार लेटो यार तुम लेटो माफ कर कहाँ गए पापा अरे यार तू अंदर लेके कहाँ जा तू यार इसी के पीछे पड़ा है यार कहाँ गए पापा अरे यार हमेशा लेके भाग जाता यार कहाँ लेके गया डॉक्टर साहब उनका मुड़िया पहले से खराब रहा चलो अरे चलो कहां रहा है अरे कहाँ है यार कहाँ है अरे वो चिप्स खिला रहा है खाले खाले तरी बच्चे को पता कहां से हम खिलाओ थे कहां रहा था पहले बताइए अरे यार पापा कहाँ ने परेशान कर दिया अरे तुम इनका पीछे कहाँ पड़े हो यार नहीं यार यार ऊपर चलो वैसे चल चलो बोल धप्पा किया इधर तू है चलो